A very good morning to all the students. Once again, we are coming to introduce a new topic of class 11th accountancy. As you know very well, in the last few videos, we already discussed about the new chapter, and this is a very important chapter for the numerical as well as the theoretical point of view. Because in this chapter, firstly, we discuss the theoretical concept related to the goods and service tax. You know very well, on 1st July 2017, central government implement a new tax structure for the indirect taxes like a goods and service tax, which are based on the model that is in one nation, one tax. And you can see that goods and service tax includes the various types of the center and state taxes in it. But the goods and service tax mein kai tarah ke indirect taxes the, chahe wo central level ke hon, chahe wo state level ke hon, un sare taxes ko merge kiya gaya. So last session mein hum logon ne already discuss kiya hai what is a goods and service tax, what are the important features and the characteristics of goods and service tax, as well as the rates of GST and the importance of goods and service tax. So aaj ke session mein hum log kuch important cheeze discuss karenge from the numerical as well as the theoretical point of view, as well as we discussed about the very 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 important part, that is in which type of the journal entry should be passed when any transactions made by the proprietor, made by the businessman, including or excluding GST. In this session, we also revise and recapitulate the characteristics of goods and service tax, which was already discussed in the previous video. So let me start the today's session with the new topic is the payment of GST. If you are talking about the payment of GST, so please note down points to be noted. गुड्स एंड सर्विस टैक्स से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिन्हें हम अपने माइंड में, जिन्हें हमें अच्छे ढंग से रख लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए. जिसमें सबसे पहला पॉइंट है वो ये है, जीएसटी पेड ऑन परचेज ऑफ, जीएसटी पेड ऑन परचेज ऑफ गुड्स एंड सर्विस. मतलब जब भी हम कोई गुड्स एंड सर्विस परचेज करते हैं तो सिचुएशन में हम क्या पे करते हैं, जीएसटी पे करते हैं. सपोज आई परचेज दिस आर्टिकल, मैंने ये आर्टिकल परचेज किया, सो परचेज के बदले हमने क्या किया होगा, उस प्रोडक्ट की प्राइस पे किया होगा और साथ ही साथ उस पर जीएसटी भी पे किया होगा. सो इट विल बी टर्म्ड एज इनपुट जीएसटी. इसे हम क्या बोलते हैं, इनपुट जीएसटी. सो वेन we paid the GST on the purchase of the goods and service, it is called input GST, and it is not a liability, it is not an expense, it is an assets. Aur jab bhi hum koi GST pay karte hain to it is my assets. Point number 2 related to this, GST received on supply of. अगर हम गुड्स एंड सर्विस की क्या करते हैं, सप्लाई करते हैं, मतलब गुड्स एंड सर्विस लोगों को प्रोवाइड करते हैं. सो जीएसटी रिसीव्ड ऑन सप्लाई ऑफ, अगर हम जीएसटी रिसीव कर रहे हैं, लोगों से ले रहे हैं और गुड्स एंड सर्विस को सप्लाई कर रहे हैं, तो ये हमारे लिए आउटपुट जीएसटी. और ये जीएसटी हमारे लिए क्या होती है, लाइबिलिटीज होती हैं. बिकॉज ऑफ हमें ये जीएसटी किसको पे करनी होगी, टू द गवर्नमेंट. और जीएसटी अगर हमने पे किया तो मेरे एसेट्स क्यों हैं, क्योंकि इन फ्यूचर अगर हमें जीएसटी मिलता है तो हम इतने अमाउंट तक का, जितना हमने पे किया है ऑलरेडी, उतने तक का हमें क्रेडिट मिल सकता है. सो याद रखिएगा, जीएसटी पेड इज एन एसेट्स, बिकॉज जीएसटी पेड इज एन एसेट्स. जीएसटी पेड क्या होती है, एसेट्स होती है, बिकॉज it can be set off, it can be set off, इसे हम set off कर सकते हैं, it can be set off against
GST collected. ठीक है, क्योंकि हम इसे सेट ऑफ कर सकते हैं जितना हम जीएसटी कलेक्ट कर रहे हैं। इसका सबसे बेसिक एग्जांपल ये है कि सपोज आपने कोई गुड्स सेल किया, सो गुड्स सेल किया तो जीएसटी आपने कलेक्ट किया मान लीजिए 1000 रुपीज। सो जब आपने गुड्स सोल्ड किया तो आपने जीएसटी कलेक्ट किया, और जब आपने उस गुड्स को परचेस किया था तो आपने जीएसटी उस पर पे किया था 8 रुपीज। So it is very simple. When you purchase any product, so you paid the purchase, paid the GST. आपने purchase के time कितना pay किया? 800. और जब आपने उस product को sell किया, तो GST कितना मिला? 1000. So अगर combined देखा जाए, तो 200 rupees आपको और government को pay करेगी. So government को कितना देना होगा? 200. Why? Because it is a situation where it can be set off against GST collected. अब आप खुद देखिए, you can see that GST आपने pay किया 800 रुपए, already आपने pay कर लिया, और collect कितना किया 1000. आपको total 1000 government को नहीं देना होगा, only 200 देना होगा, क्योंकि आपने already government को 800 रुपए उस product पे GST दे दिया है. Next part is very important. Is however certain cases, मतलब कुछ cases ऐसे हैं, however certain cases where GST pay cannot be set off, मतलब कुछ cases ऐसे हैं जहां पे अगर आपने जीएसटी पे किया है तो उसे आप सेट ऑफ नहीं कर सकते, सेट ऑफ अगेंस्ट जीएसटी कलेक्ट, आप जितना जीएसटी कलेक्ट किया है उसके अगेंस्ट सेट ऑफ नहीं कर सकते। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। कुछ केसेस ऐसे हैं जहां पर आपने अगर जीएसटी पे किया है, इफ यू पेड द जीएसटी, अगर आपने जीएसटी पे किया है तो उसका क्रेडिट आपको नहीं मिलता। जैसे यहां आपका क्रेडिट मिल जाता है इस एग्जांपल से कि आपने जीएसटी पे किया उस प्रोडक्ट पे 800 रुपए खरीदने के टाइम, जब उस प्रोडक्ट को बेचा तो आपको जीएसटी मिला 1000 रुपए, तो अमाउंट कितना पे करना पड़ा आपको गवर्नमेंट को? 200 रुपए। फाइनली आपको गवर्नमेंट को कितना पे करना पड़ा? 200 रुपए। क्यों? क्योंकि आपको जीएसटी का क्रेडिट मिला, क्योंकि जीएसटी आप पे करते हैं वो एसेट्स होते हैं, क्योंकि उसका आपको क्रेडिट मिलता है। लेकिन कुछ केसेस ऐसे होते हैं जहां पे अगर आपने जीएसटी पे किया है तो उसे जीएसटी कलेक्ट करने पर सेट ऑफ नहीं मिलता, कुछ कंडीशंस ऐसी हैं। तो वो कंडीशन कौन कौन सी हैं? जैसे फॉर एग्जांपल रेस्टोरेंट बिल, अगर आपने रेस्टोरेंट में गए और खाना खाया, रेस्टोरेंट में गए और क्या खाया? खाना खाया। सो रेस्टोरेंट बिल पे अगर आपने जीएसटी पे किया है, यू नो वेरी वेल जब रेस्टोरेंट का बिल आएगा उस पर जीएसटी होगा, तो उस जीएसटी आपने पे किया तो आपके एसेट्स हो गए। अगर आप नेक्स्ट टाइम मान लीजिए आपने जीएसटी कलेक्ट किया तो ऐसा नहीं कि उसका बेनिफिट आपको मिलेगा, नहीं मिलेगा। सो बेसिकली ये है कि रेस्टोरेंट बिल पे जीएसटी का क्रेडिट नहीं मिलता है। उसी तरह से अगर आपने हेल्थ इंश्योरेंस का पेमेंट किया है, पेमेंट ऑफ हेल्थ इंश्योरेंस पेमेंट किया है, कोई भी फी पे की है, आपने व्हीकल परचेस किया है, तो बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस हैं जहां पे जीएसटी पेड को जीएसटी कलेक्टेड के साथ एडजस्ट नहीं किया जाता। एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ कौन कौन से सिचुएशंस हैं, वो ध्यान से सुन लीजिए। इट इज ऑल्सो गिवन इन योर बुक, द पेज नंबर 10.2, दैट इज एन फूड एंड बेवरेज एक्सपेंसेस, रेस्टोरेंट बिल, पेमेंट ऑफ इंश्योरेंस एक्सपेंसेस, पेमेंट ऑफ हेल्थ इंश्योरेंस, पेमेंट ऑफ मेंबरशिप फीस ऑफ अ क्लब, हेल्थ एंड फिटनेस सेंटर, रिपेयर एंड मेंटेनेंस ऑफ बिल्डिंग, परचेज ऑफ व्हीकल, फ्री गिफ्ट टू स्टाफ, पेमेंट फॉर गुड्स एंड सर्विस फॉर पर्सनल यूज। सो ये कुछ ऐसी सिचुएशंस हैं
जहां पर आपको जीएसटी पे कर, जहां पे अगर आपने जीएसटी पे किया है तो उसका आगे आपको बेनिफिट नहीं मिलता है, यानी उसका क्रेडिट आपको नहीं मिलता है। सो आफ्टर कंप्लीटिंग द वेरियस इंपॉर्टेंट नोट्स रिगार्डिंग द जीएसटी पेड एंड जीएसटी कलेक्टेड, जीएसटी पेड को इनपुट जीएसटी बोलते हैं, जीएसटी कलेक्टेड को आउटपुट जीएसटी बोलते हैं, क्योंकि जीएसटी कलेक्ट की लाइबिलिटी है और जीएसटी आपने पे किया दैट इज इन योर एसेट्स। नाउ वी आर मूविंग टू द टॉपिक दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, दैट फोर करेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड्स एंड सर्विस टैक्स, एंड देयर आफ्टर वी विल डिस्कस द गुड्स एंड सर्विसेज विच आर एग्जेम्प्टेड फ्रॉम द लेवी ऑफ जीएसटी। ओके, सो लेट्स वी मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक। Characteristics of goods and service tax. Characteristics of goods and service tax. यानी कि जीएसटी जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स का मैकेनिज्म है, इसके कौन कौन से characteristics हैं, कौन कौन से features हैं? ठीक है, सो हम बात करते हैं इसके करेक्टरिस्टिक्स के। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स के बेसिकली चार करेक्टरिस्टिक्स हैं, 1, 2, 3 and 4। हाउ मेनी करेक्टरिस्टिक्स, हाउ मेनी फीचर्स ऑफ गुड्स एंड सर्विस टैक्स? दे आर बेसिकली फोर फीचर ऑफ गुड्स एंड सर्विस टैक्स, एंड इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट फीचर फॉर अस। फर्स्ट इज जीएसटी इज एन कॉम्प्रीहेंसिव इनडायरेक्ट टैक्स, कॉम्प्रीहेंसिव इनडायरेक्ट टैक्स। सेकेंड इज यूनिफॉर्म जीएसटी रेट, सेकेंड इज यूनिफॉर्म जीएसटी रेट। थर्ड इज GST paid is not a cost. And fourth will be a GST is a value added tax. इसलिए वैट हट गया, इसमें आ गया GST is a value added tax. ये चार important features हैं of the goods and service tax. आखिर इन चारों को क्यों इंपॉर्टेंट टूल कहा जाता है, क्यों इंपॉर्टेंट कहा जाता है फॉर द गुड्स एंड सर्विस टैक्स के लिए? वो इसलिए कहा जाता है क्योंकि गुड्स एंड सर्विस टैक्स में ये चारों क्वालिटीज, ये चारों इंफॉर्मेशन, ये चारों चीजें एकदम 100% इंक्लूड है। सबसे पहला ये है कि वाई जीएसटी इज अ कॉम्प्रिहेंसिव इनडायरेक्ट टैक्स, बिकॉज ऑफ यू नो वेरी वेल जीएसटी इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ द डिफरेंट टैक्सेस। इसमें कई तरह के टैक्सेस को मर्ज किया गया है, यानी कह सकते हैं कि वाई वी कॉल्ड जीएसटी इज अ कॉम्प्रिहेंसिव इनडायरेक्ट टैक्स, बिकॉज ऑफ इट इज अ मिक्सचर ऑफ डिफरेंट इनडायरेक्ट टैक्सेस। ठीक है, इसमें कई तरह के इनडायरेक्ट टैक्सेस को मिलाया गया है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, इसमें ऐसा नहीं कि सेम टाइप के इनडायरेक्ट टैक्सेस को मिला गया, इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट एंड स्टेट गवर्नमेंट बोथ टाइप के जो टैक्सेस है इसमें इंक्लूड किया गया है। ठीक है, रही बात यूनिफॉर्म जीएसटी रेट, तो आपको पता ही है कि यूनिफॉर्म जीएसटी रेट बनाया गया है। अगर एक प्रोडक्ट है जो वाराणसी में सेल हो रहा है, वही दूसरा प्रोडक्ट मुंबई में सेल हो रहा है, तो जियोग्राफिकल डिफ्रेंशिएशन के बावजूद भी जीएसटी का रेट जो है वो ऑल ओवर इंडिया क्या रहेगा, सेम रहेगा। यानी कि जो रेट ऑफ जीएसटी किसी प्रोडक्ट पे वो ऑल ओवर इंडिया क्या रहेगा, सेम रहेगा। ऐसा नहीं कि प्रोडक्ट कहीं अलग जगह पर है सेल हो रहा है तो अलग टैक्स लगेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। ऑल ओवर इंडिया सेम रेट ऑफ जीएसटी will be applied. Third will be a GST paid is not a cost. ये बात हमेशा याद रखना है कि अगर हम कोई भी GST pay कर रहे हैं, suppose I am the purchaser, I am the businessman, and I am purchaser anything. अगर हमने कुछ purchase किया, suppose I am the businessman, मैंने multiple marker purchase किया,
₹10 का मार्कर है, ₹80 इस पे जीएसटी लगा. सपोज फॉरगेट जीएसटी रेट्स एंड व्हाटएवर एंड व्हाटएवर. तो मैंने मार्कर खरीदा ₹10 का, इस पे जीएसटी पे किया एक, जीएसटी पे किया ₹1. तो ये नहीं कि ये मार्कर ₹11 का हो गया, नहीं, ये मार्कर तो ₹10 का है, लेकिन जो आपने ₹1 जो जीएसटी चार्ज किया है वो आप किससे रिकवर करेंगे? कस्टमर से. इट विल बी द फाइनल यूजर ऑफ प्रोडक्ट. सो जीएसटी कभी भी किसी प्रोडक्ट की कॉस्ट नहीं बनती, बल्कि ये एसेट्स होती है. यानी जीएसटी पेड इज नॉट अ कॉस्ट, इट इज एन एसेट्स. ये एसेट्स होती है एंड अवेलेबल टू सेट ऑफ, अवेलेबल टू द टू सेट ऑफ अमाउंट ऑफ जीएसटी रिसीव्ड. मतलब बेसिकली अगर आपने ₹10 जीएसटी पे किया तो ये आपके एसेट्स बन गए ₹10. यानी इन फ्यूचर अगर आपको ₹10 तक का जीएसटी मिलेगा सेलर कस्टमर तक, तो आपको जीएसटी भरने की जरूरत नहीं. ₹10 से ज्यादा का जीएसटी मिल गया तो जितना ज्यादा मिलेगा आपको उतना गवर्नमेंट को देना पड़ेगा. यानी जीएसटी जो आप पे करते हैं वो आपकी एसेट्स होती है, और आपको ये अथॉरिटी मिल जाती है कि अगर आपको उतने पर्टिकुलर अमाउंट तक अगर आपको जीएसटी मिल रहा है तो आप उसको सेट ऑफ कर सकते हैं अप टू द अमाउंट ऑफ फ्रॉम द अमाउंट ऑफ द जीएसटी. एंड लास्ट इज अ जीएसटी इज अ वैल्यू एडेड टैक्स. व्हाई? बिकॉज जीएसटी के कारण वैल्यू बढ़ती है. अगर हम एक बार कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं तो उसमें प्रॉफिट ऐड करते हैं तो उसमें जीएसटी का रेट अलग होता है. फिर जब हम दोबारा करते हैं इसी तरह से वैल्यू जो होती है वो ऐड होती जाती है. ठीक है. सो प्लीज नो डाउन ऑल फोर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड्स एंड सर्विस टैक्सेस. So after discussing the two important points for today, that is in what are the important points related to the goods and service tax, thereafter the characteristics of goods and service tax, now we are moving to the very important topic, that is in goods and services are exempted from the levy of GST. Please note down, goods and services which are exempted का मतलब होता है जिसपे जीएसटी नहीं लगेगा, जो टैक्स फ्री है. विच आर एग्जेम्प्टेड फ्रॉम लेवी ऑफ जीएसटी. किस तरह की गुड्स एंड सर्विसेज के सप्लाई पे हम किस तरह की गुड्स एंड सर्विसेज सप्लाई करें जिसपे हमारा जीएसटी चार्ज नहीं होगा, तो उनके लिस्ट हैं. ये बहुत इंपॉर्टेंट लिस्ट है. पहला है पेमेंट ऑफ सैलरी and payment of salary and wages. अगर आप wages and salary pay करते हैं, suppose if you paid the salary and wages to the employer, so in this situation आपको GST pay करने की जरूरत नहीं है. Second is supply of services. अगर आपने services supply की, किसको? Supply of service to government. आपने किसको सप्लाई किया? गवर्नमेंट को सर्विस सप्लाई किया. या फिर एम्बेसी, आपने सुना ना एम्बेसीज होती हैं फॉर अदर कंट्रीज में, तो वहां पे अगर आपने सर्विसेज क्या किया है, प्रोवाइड किया है, तो उस पर जीएसटी चार्ज नहीं होता. ये बात ध्यान रखिएगा. थर्ड पॉइंट इज एजुकेशनल सर्विसेज. यू कैन सी दैट एजुकेशनल सर्विसेज लाइक स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, इन सारी जगहों पे आपको सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है. विच टाइप ऑफ सर्विसेज? आपको पढ़ाया जाता है, यानी यहाँ पे प्रोडक्ट नहीं भेजा जाता, यहाँ पर आपको सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है, और सर्विसेज के बदले आपसे फीस लिया जाता है. सो जब भी फीस, यू कैन सी दैट द फी रिसीव्ड ऑफ द स्कूल ऑफ द कॉलेज, यू कैन सी दैट उस पर कहीं भी जीएसटी मेंशन नहीं होता, लेकिन एक तरह की ये भी सर्विसेज है. So according to the GST Act 2017, it is clearly mentionized all the educational services are exempted from the GST. यानी educational services, चाहे वो coaching हो, चाहे वो institute हो, चाहे वो school हो, चाहे वो college हो, चाहे वो universities हो, इन पे GST charge नहीं होगा. इसके साथ साथ health services, you can see that health insurance, life insurance, health insurance related. अगर आपने कोई हेल्थ इंश्योरेंस लिया हुआ है, इंश्योरेंस विच आर रिलेटेड टू हेल्थ,
उस पर जीएसटी चार्ज नहीं होता। ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस, कोई भी ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस है उस पर भी जीएसटी चार्ज नहीं होता है। और लास्ट वन इज इंटरेस्ट, इफ यू पे द इंटरेस्ट, क्यों इंटरेस्ट हम पे करेंगे, वाई वी पे द इंटरेस्ट। सपोज बैंक से हमने लोन लिया 10 लाख रुपए का, तो बैंक हमें एक तरह की सर्विस दे रहा है। किस तरह की सर्विस दे रहा है? हमें सर्विस दे रहा है कि हम उस पैसे को यूज करें एंड यूज करके अपनी नीड को फुलफिल करें, और उस सर्विस के बदले, उस पैसे की सर्विस के बदले, वो पैसा ऐसा नहीं कि वो मेरा हमेशा के लिए हो जाएगा, उस पैसे की सर्विस दे रहा है तो उसके बदले हम उसको इंटरेस्ट देते हैं। तो इंटरेस्ट इज अ पेमेंट ऑफ इन द इंटरेस्ट द लोन फैसिलिटी, बेस्ट फैसिलिटी के बदले हम दे रहे हैं, तो उस इंटरेस्ट बी टैक्स से फ्री होता है, जीएसटी से फ्री होता है। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट 7 लिस्टेज हैं, इसको याद रखिएगा 1, 2, 3, 4, 5 और 6। ये कुछ ऐसे गुड्स एंड सर्विसेज हैं जिस पे जीएसटी चार्ज नहीं होता है, तो नो डाउन कर लीजिए। सो दीज आर द इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू द जीएसटी। फर्स्टली वी डिस्कस्ड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ जीएसटी, व्हाट आर द हिस्ट्री ऑफ जीएसटी एंड विच टाइप ऑफ द टैक्सेस आर मर्ज इनटू द जीएसटी। And there are various types of the state and central level of taxes which are merged into GST. And is after that we discuss the GST rate structures. And we can see that the GST paid is not an expense, it is an assets. And GST paid adjusted against the GST collected. So, we are talking about the various topics. As well as you can see that GST paid is an asset and it can be set off against the GST collected. And you can see that the various condition, various goods and services where GST paid is not available for the credit. मतलब अगर आप GST pay करते हैं तो उसका आपको credit नहीं मिलता है, ठीक है, ठीक है। और सबसे important इसमें बात है, the last topic of today's session is reverse charge. What is the reverse charge? What is reverse charge? Basically, reverse charge means एक ऐसी situation, एक ऐसी condition जहां पर seller को GST न pay करके purchaser को pay करना। इसमें हम लोग detail में भी discussion करेंगे, थोड़ा हिंट में आपसे समझा देते हैं। इट मींस दैट जीएसटी इज नॉट चार्ज बाय सेलर। सेलर बट इट इज पेड बाय परचेजर टू गवर्नमेंट। बेसिकली आपने देखा होगा कि जो सेल करता है, जो गुड्स एंड सर्विसेज सप्लाई करता है, उसकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो गुड्स एंड सर्विसेज चार्ज करे और आपसे पैसा ले, आपको बेनिफिट दे, और आपको बिल जब काट के दे तो उसमें प्रोडक्ट का भी पैसा हो और साथ ही साथ उस पर जीएसटी भी इंक्लूड करे। ये सेलर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, लेकिन कुछ सिचुएशंस ऐसी क्रिएट की गई हैं जहां पर बेसिकली जो प्रोडक्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जीएसटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो सेलर पे ना होकर वो किस पे होती है, परचेजर। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई ट्रांजेक्शन हो रहा है बिटवीन द रजिस्टर्ड डीलर एंड अनरजिस्टर्ड डीलर, जैसे मैं रजिस्टर्ड डीलर हूं तो मैंने अनरजिस्टर्ड डीलर से कोई प्रोडक्ट खरीदा, तो जब भी हम किसी अनरजिस्टर्ड डीलर से कोई प्रोडक्ट खरीदेंगे तो जाहिर सी बात है वो हमें बिल काट के देगा लेकिन उस पर जीएसटी चार्ज नहीं करेगा। तो एंड द रजिस्टर्ड डीलर, ही इज नॉट अ रजिस्टर्ड डीलर, तो वो तो जीएसटी कलेक्ट नहीं करेगा, बट एंड द रजिस्टर्ड डीलर, सो इट इज माई रिस्पॉन्सिबिलिटी टू पे द टैक्सेस टू द गवर्नमेंट ऑन द बिहाफ ऑफ द सेलर। यानी हम सेलर को एक्चुअल कॉस्ट का पैसा दे दें और जो प्रोडक्ट की प्राइस है, प्रोडक्ट का जो पैसा है, वो हम किसको दें,
सेलर को दे दें और उस पर जो GST बन रहा है वो हम गवर्नमेंट को पे करें, बिकॉज इट इज कॉल्ड रिवर्स चार्ज. प्लीज नोट डाउन. आई होप इट इज क्लियर फॉर यू. थैंक यू. टेक केयर. गुड बाय.